गोवा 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 क्या है गोवा में? दिल चाहता है गोवा में मौज है, मस्ती है, पागलपन है, दीवानगी है, सब कुछ है। कोई गोवा से नफरत नहीं कर सकता, सब प्यार ही करते हैं। मस्ती में रहे डूबा डूबा हमेशा समा। आमिर खान ने एक बार कहा था हमें हर साल कम से कम एक हफ्ते के लिए गोवा आना चाहिए। गलत था, साल में 2 बार 2 हफ्तों के लिए आना चाहिए। हमको राहों में यूं ही मिलती रहे खुशियाँ। बिकॉज व्हाट हैपेंस हियर स्टेज हियर। नशा छोड़ो, हमारे साथ चलो, देखो जंगल कितना ब्यूटीफुल है। तेरा अंधेरा तेरी चाबी ला, तेरा मिला जो तेरे दर पर